जी بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله तमरीन 194 सफा नंबर 166 जी इकरार المصالحين الجمل الآتية علم بأن لا يزال من أخوات كان ان دو مثالوں اور لا يزال داخل کریں اور یاد رکھیں کہ لا يزال اخوات کانا میں سے یعنی افعال ناقصہ میں سے اخوات کانا میں سے ایک لا يزال بھی ہے ابراہیم نائم لا يزال ابراہیم نائم یعنی جو عمل کانا کرتا ہے وہی عمل جو ہے لا يزال بھی کرے گا آمینۃ نائمۃ لا تزال آمینۃ نائمۃ اس کا معنی کیا ہوگا जी इब्राहिम जी जी चैप्टर नंबर 25 है अदरसुल खामिस वाली शुरून जी तो लाजार इब्राहिम ना इमन क्या क्या तरीका होगा इब्राहिम अभी तक सो रहा है ला यज़ालु का मतलब है अभी तक यानी हमेशा के लिए आता है यानी उस वक्त से लेकर अभी तक आ रहा है उसी का ये ला यज़ालु इस्तेमाल होता है जहां भी ला यज़ालु का माना या तो हमेशा के लिए इस्तेमाल होता है या अभी तक ला यज़ालु इब्राहिम नाइमन अभी तक इब्राहिम सो रहा है ला तज़ालु आमिनतु नाइमतन अभी तक आमना सो रही है यानी एक तो ये लफ्जी अमल करता है और एक मानवी लफ्जी क्या कि अपने इसम को रफा और अपनी खबर को नसब देता है जैसे देखें ला यज़ाल इब्राहिम नाइमन पीछे देखें इब्राहिम नाइमन है ला यज़ाल की वजह से नाइमन हो गया और आमना तो ना इमतन था ला तजाल आमना तो ना इमतन हो गया अब जो इब्राहिम जो है ला यजाल का इसम है और ना इमन इसकी खबर है आमना अभी तक सो रही है और इब्राहिम अभी तक सो रहा है आगे शाम आजबन यानी इसम पर दाखिल होगा वैसे ये फेल नाकिस है ला यज़ालु फेल नाकिस है ये पर दाखिल होगा और मुफ्त नसब देगा क्या होगा जी जालिसुन इंद अल मुदीर अल मुदर्रिसु जालिसुन इंद अल मुदीर
لا يزال المدرس جالسا عند المدير. لا يزال المدرس جالسا عند المدير. معك جواب كي بس. أبي تك مدرس مدير کے پاس بیٹھے ہیں. جی. أحمد مريض. أحمد مريض. لا يزال أحمد مريض. مريضا. جی لا يزال احمد مريضا. جی احمد ابھی تک بیمار ہے. لا يزال کا معنی ہے ابھی تک. لا يزال ابھی تک جیسے کانا کا معنی ہے اس کا معنی ابھی تک. الجو لا يزال الجو حارا. جی لا يزال الجو حارا ترجمہ کیا ہوگا؟ ابھی تک موسم گرم ہے. جی ابھی تک موسم گرم ہے. المکتبۃ مغلقۃ. لا تزال المکتبۃ مغلقۃ. جی لائبریری ابھی تک بند ہے. یہ آن لائن والے بتائیں. لا دوبارہ بتائیں. المکتبۃ مغلقۃ. لا تزال المکتبۃ مغلقۃ. لا تزال آئے گا. لا تزال المکتبۃ مغلقۃ. السیارۃ جدیدۃ. لا تزال السیارۃ جدیدۃ. لا تزال السيارة جديدة. گاڑی ابھی تک نہیں ہے. جی حامد غائب. لا يزال حامد غائبا. جی لا يزال حامد غائبا. حامد ابھی تک غیر حاضر ہے. جی سمجھ آ گئی. تعمل ما يلي. جو نیچے اس پر غور کریں. اعراب جو نا اسماء کا اعراب تین طرح کا ہوتا ہے. یا مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجرور ہوگا. اور افعال کا بھی تین طرح کا. فعل کا بھی اعراب تین طرح کا ہے. یا مرفوع ہوگا یا منصوب ہوگا یا مجزوم ہوگا. مجرور افعال نہیں ہوتے. یہ فعل مجرور نہیں ہوتا. اسی طرح اسم جو ہے کبھی مجزوم نہیں ہوتا. یعنی یہ مجرور اسم کا اعراب ہے اور مجزوم فعل کا. لیکن دحل ضمیر کا. دحل یہ فعل ہے اور ضمیر کا فاعل ہے. ضمیر یہاں مرفوع ہے. ضمیر کیوں مرفوع ہے؟ کیونکہ فاعل ہے. جی لیسن 25 لیسن نمبر 25 الدرس الخامس والعشرون اور 166 رأیت زمیلک. رأیت فعل اور فاعل اور زمیلک مفعول بھی. مفعول بھی اس لیے منصوب ہے. زمیلک مفعول بھی ہے اس لیے منصوب ہے. قلت لزمیلک تو فعل اور فاعل. لام حرف جر اور زمیل مجرور. زمیلک. جا ابو کا. جا فعل اور ابو کا فاعل. اور فاعل یہاں پہ مرفوع ہے واو کے ساتھ. رأیت ابا کا. جہاں بھی لا يزال ہمیشہ مبتدا اور خبر پر آئے گا. جملہ کے درمیان میں ہو یا شروع میں ہو جہاں بھی جو مبتدا اور خبر اس میں لا يزال داخل ہو سکتا ہے. یہ ضمیر مضاف اور کا مضاف الیہ ہے. کا مضاف الیہ
اسی طرح زمیلہ مضافر کا مضافل ہے. کل کل زمیلہ زمیلہ مضافر کا مضافل ہے, لیکن اعراب جو ہے جملے کا زمیل سے واضح ہو رہا ہے, یعنی فائل کیا ہے زمیل اور مفعول بھی زمیل, اور کل کل زمیل یا مجرور ہے زمیل ہے. جا ابو کا میں واو کی علامت ہے, جا ابو کا فائل اور علامت کیا ہے واو. رائی تو ابا کا, رائی تو فعل اور فائل اور ابا کا مفعول بھی منصوب بالالف ہے, الف کے ساتھ منصوب ہے. کل تو فعل اور فائل لام اور فجر اور ابی کا مجرور. قال اخوک, سألت اخاک هذا الكتاب لاخیک, یہ بھی وہی ہے اخوک. اصل میں یہاں بتانا یہ چاہ رہا ہے کہ علامات دو طرح کی ہوتی ہیں, ایک علامات اصلیہ اور ایک علامات فرعیہ. اصل جو ہے مرفوع کی ہے, مرفوع کی جو اصل علامت ہے وہ رفع ہے, اور رفع واو آتی ہے یہ اس کی نیابت ہے, اس کو علامت کہتے ہیں, علامت الفر. یعنی اصلی یہ ہے اور فرعی, یعنی اس کے مقابل نیابت میں آتی ہے. وہ کیا کیا ہے؟ ایک تو واو ہے, پھر الف ہے, اور پھر واو جیسے مسلمون جمع مذکر سالم میں بھی واو ہے, وہ بھی اسی میں آئے گا. یہ اصلی ہے, علامت اصلی, اور یہ فرعی ہے, یعنی اس کی نیابت میں آتی ہے. جیسے جا اخو کا, اخو کا میں علامت کیا ہے رفع ہونے کی؟ واو ہے. جا اخو کا واو کے ساتھ رفع ہے. منصوب کی اصل کیا ہے؟ نصب, الفتحہ. آگے آتا ہے الف, یہ کہاں آتی ہے؟ افعال خمسہ میں. رأیتو ابا کا, رأیتو ابا کا, اور پھر آتی ہے یا, یا کہاں پہ آتی ہے؟ جمع مذکر سالم میں, جمع مذکر سالم. جیسے رأیت المسلمین, رأیت المسلمین. اسی طرح کسرہ, اس کی علامت اصلی جر کی کیا ہے؟ کسرہ. اس کی نیابت میں کیا آتا ہے؟ یا. جیسے قلتو لأبی کا, قلتو لأبی کا. اسی طرح آئے گی جمع مذکر سالم. رائے مررت بالمسلمین, سلمت علی المسلمین. تو یہ علامت الفتح الکسرہ اس کے متعلق ہے. دوبارہ دیکھیں, تعمل ما یلی, اس پر غور کریں. المرفوع, المنصوب, المجرور.
जी जम्मा और रफा है कि जा जमी दखला जमीर का, तो जमीनों का फाइल है और मरफू है। यहाँ अलामत क्या है? अलामत है रफा राय तो जमीर का, यहाँ जमीर का मफूल भी है, राय तो फेल और फाइल और जमीर का मफूल भी, और अलामत क्या है? जी कुल जमीलिक लाम अरफ जर और जमीलक मजरूर है। जी तो अलामत जर क्या है यहाँ पे? कसरा। जा अबू का, अबू का ये मरफू है, मरफू पे वाव है। अलामत क्या है यहाँ पे? वाव के साथ, यानी अस्माए खमसा में जो मरफू होगा वाव के साथ होगा। जा अबू का, जा अखू का, इसी तरह दूसरे। राय तो अबा का, अबा का ये मफूल भी है, राय तो फेल और फाइल और अबा का मफूल भी। कुल तो ले अभी का, कुल तो फेल और फाइल लाम और फिजर और अभी का मजरूर है। मजरूर किसके साथ है? या के साथ। अखू का, यहाँ पे भैया राब अखू का ये वाव के साथ मर। साल तो आहा का, जी अलिफ के साथ मंसूब। किताब ले अखी का, जी अगली तमरीन देखें। इमलाइल अमाकिन खाली बे अब, यानी खाली जगह पर देना अब लगाना है, इनको पुर करना है लफ्ज अब के साथ। जी ताजरुन कबीरुन क्या लगेगा? जी अबू ना ताजरुन कबीरुन, अबा ना क्यों नहीं लग रहा? या जी अबू ना मुब्तदा है, इसीलिए जो है ना मुब्तदा मरफू होता है। अबू ना ताजरुन कबीरुन। सैयारतो जी ले अबीना, हाजे सैयारतो ले अबीना, लाम की वजह से मजरूर लगेगा। अराएता जी, अराएता अबाना जी, यहाँ मफूल भी बनेगा। अराएता फेल और फाइल और अबाना मफूल भी। ऐना जहाबा जी, जी अई नजहाबा अबू का या फातिमा, क्यों? जी फाइल बनेगा, जहाबा फेल और अबू का जी, अबू के या फातिमा। मता खरजा अबू का या अली, मता खरजा यहाँ भी फाइल बनेगा और वाव के साथ आया। इस अली जी, इस अली अबा का या जैनब, इस अली अबा का या जैनब, इस अली फेल और फाइल और अबा का मफूल भी। सवाल करें, इस अली में साल या साल से फेल अमर है। इस अली जी, जी अबा की या जैनब जी, जी करें, यानी फेल अमर है। साल है सवाल करना, इस साल मुजक्कर के लिए सवाल करो, इस साल ही मुअन्नस के लिए। मुअन्नस का सीगा आता है इस अल, इस अला, इस अलो, इस अली, वाहिद मुअन्नस हाजिर का सीगा है इस अली। अना जी, जी नहीं, अमर फेल अमर है जी। आरिफ का उस्मान
जी अना आरिफु जी जी अना आरिफु अबा का आरिफु फेल और फाइल और अबा का मफूम भी अना आरिफु अबा का या उस्मान या बिलाल कत जी उस्मान गैर मुनसरिफ जी कतब इला इला अभी का कतब तो रिसालतन इला अभी का आगे नवा है समय तो जी समय तो अन्ना अबा क्योंकि अन्ना का इसम जो है मंसूब होता है समय तो अन्ना अबा तबीब इसमें कोई सवाल आगे इमलाल अमाकिन खालिया बे अख यानी खाली जगहों पर यहाँ अख लगाना है अके या सलमा जी ऐना अखू के या सलमा ऐना अखू के या सलमा अखू के क्यों लग रहा है यहाँ नहीं अखू रफ हालत में क्यों लग रहा है मुब्तदा मौखर है और खबर जो है ना ऐना मुकद्दम है जी और मुब्तदा मरफू होता है खराजा हामा जी अखुआ खराजा फाइल बन खराजा अखुआ जी माँ आखी का क्यों जी जी माँ अपने बाद वाले की तरफ मुजाफ होता है माँ अपने बाद वाले की तरफ मुजाफ यानी इसके बाद जो आता है वो मुजाफ इले होता है अखज़्तु अल्फ रियालिन मिन मिन अखी का अजुन्नु अन्ना अखाहु अजुन्नु अन्ना जी अन्ना अखाहु तालिबुन क्योंकि अन्ना का जो है ना इसम वो मरफू मंसूब होता है अन्ना का इसम मंसूब अजुन्नु अन्ना अखाहु तालिबुन अबहसु अन जी अही का अबहसु अन मैं तलाश कर रहा हूँ ढूंढ रहा हूँ यानी मैं आपके भाई को तलाश कर रहा हूँ कलिमात जदीदा सफीर इसकी जमाती है सफरा मुगलकुन बंद शुरतुन जी इसकी जमाती है शुरकतुन अमीदुन जी उमदा जी अमीदुन का क्या माना होगा डी डीन मरीजुन इसकी जमाती है मर्ज़ा मुतकाइद जी फेले माजी और यत्रो को फेले मुजारे अल्लफ व अल्लिफ तालीफ करना यानी लिखना
ये चौथा है अजुन्नो अन्ना अखाहो तालिबन, अजुन्नो अन्ना अखाहो तालिबन, मेरे ख्याल से उसका भाई तालिब इल्म है। और किसी का कोई सवाल है इसमें? अमीदुद्दीन जो कॉलेज का जो प्रिंसिपल होता है ना डीन जी, काना में हुआ जो जमीर है ये इसम बनेगा और वाकिफन इसकी खबर बनेगी। हुआ जमीर इसम बनेगा और वाकिफन इसकी खबर, इसी वजह से वाकिफन आया है कि ये खबर बन रही है, यानी काना हुआ वाकिफन वो खड़ा था। कौन से वाले जुमले में? अन्ना जो है ना ये हरफ मुशब्बा बिल फेल कहलाता है, इसका इसम जो है ये मंसूब होता है और इसकी खबर मरफू होती है। अन्ना और इन्ना, जिस तरह इन्नल्लाहा गफूरुन जी, तो तालिबुन यहाँ पे खबर बन जाएगी। इसी किताब से शुरू से कौन है अद्दर्स खामिस वाले शुरून अल मुदर्रिस अयना अनवर वला उमर, क्या राव होगा अयना अनवर या उमर? अनवरु मुब्तदा मौखर है और ये मरफू है मुब्तदा की वजह से, और या मुनादा उमर, या हर्फ निदा है और उमर है मुनादा, और ये उमर जो है ना मबनी है यहाँ पे, ये मुनादा जब सिंगल हो मुफरद हो तो ये मबनी होता है, वरना जो असल जो हुक्म है वो मुनादा मंसूब होता है, यानी मुनादा असल में इससे पहले जो है ना फेल और फाइल मुकद्दर होता है, फेल और फाइल अदउ या उनादी मुकद्दर होता है। मिसाल जी जी जब वो मुजाफ हो, यानी मुनादा की टोटल पांच हालतें, उसमें से एक आपके सामने पहली है मुफरद है, मुफरद होगा तो मबनी होगा, मबनी अलज़म फी महल्ले नस्ब, इसका इराब उसी तरह होगा जिस तरह हम कहते हैं राय तो हा उलाए, राय को हा उलाए, ये क्या है मफ़ूल ही है, ये फी महले नस्ब, नस्ब की जगह पर है, यानी ये वाला मुनादा जो मुफ़रद होगा वो भी मबनी होगा, क्योंकि मुनादा से पहले यानी ये वाला फेल महजूफ होता है, उनादी उनादी ये कौन सा फेल है, फेल मुजारे मुतकल्लिम वाहिद मुतकल्लिम, और इसके बाद हमारा उमर आया है मंसूब है, क्योंकि मफ़ऊल भी है कि कायम मकाम है, तो
अपने फेल को जिक्र नहीं करते बल्कि इसकी जगह जो है ना या कायम मकाम लगा देते हैं। इसीलिए मुनादा का हुक्म क्या है, मंसूब होता है, पूरा मुनादा मंसूब होता है। तो जो मुफ़रद हो वो क्या होता है, मबनी होता है अलल ज़म, और जो मुरक्कब हो तो वो क्या होता है, मंसूब होता है। जैसे या या अब्दुल्ला, या अब्दुल्ला, क्योंकि ये मुरक्कब है, ये मंसूब। तो या उमरों का क्या इराब होगा, ये मबनी अला ज़म फी महल नस्ब, ला अदरी जी, ला अदरी का क्या इराब है, ला अदरी, ला अदरी भी फेल मुजारे है, फेल मुजारे है वाहिद मुतकल्लिम, और इसमें आना जमीर जो ना फाइल, फेल और फाइल मिलकर जुमला पूरा हो गया। अदरी है असल में दरा यदरी, दरा फेल माजरे और यदरे फेल मुजारे, और उसी से आगे मुतकल्लिम जाकर अदरी, और जमा के लिए क्या होगा, नदरी नून के साथ, ला नदरी हम नहीं जानते, ला अदरी मैं नहीं जानता। तो ये फिल मुजारे है वाहिद मुतकल्लिम, जमा के लिए नून के साथ होगा ला नदरी जी, जिस तरह हम कहें ला ना आलम, इसका माना क्या है, ला आलम, ला आलम, और जमा के लिए ला ना आलम या ला आरिफ, ला ना आरिफ, ये फेल मुजारे मंसूब है, मरफू है, और इसके जो मंसूब कैसे होगा, अदरिया जी, इसकी नस्ब हालत कैसे होगी, अदरी अदरिया अन अदरिया, और जज़्मी हालत कैसे होगी, मज़्मूम लम अदरी, ये या गिर जाएगा, ये इसकी जज़्मी हालत जी, लम आने की वजह से या गिर जाएगा। किसमें, नहीं नून, वो नून गिरता है राब, यानी यहाँ वाली जो हालत है, या जो है या इस पर जो है जबर आती है, जैसे हम कहेंगे राय तो रायतुल काजिया, रायतुल काजिया, जा अल काजी, जा अल काजी, रायतुल काजिया, मररतु बिल काजी, यानी ये यहाँ पर जो है जो नसब है ये जाहिर होता है, और जो अलीफ है जैसे मूसा, इस पर कोई जाहिर नहीं होता, ये वाली या इस पर जाहिर होता है, इसको कहते हैं नाकिस। दरा यदरी में जो नाकिस पर जो है नसब आता है, ये रायतु कबला कलीलिन जी, रायतु कबला कलीलिन, इसका इराब क्या होगा, जी रायतु फेल और फाइल, और वो मफूल भी, रायतु फेल और फाइल और वो मफूल भी, कबला कलीलिन
जी इसको कहते हैं मफूल फी ही, ये भी मंसूब होता है। और जर्फ मफूल फी के अंदर दोनों होते हैं, जर्फ जमान और जर्फ मकान। राय तो वो कबला कलीलिन, वो मफूल भी और कबला कलीलिन ये मफूल फी। कान वाकिफन खारिज अल फसल, कान वाकिफन खारिज अल फसल। असल में जुमला यूं है, काना हुआ वाकिफन खारिज अल फसल, काना हुआ वाकिफन खारिज अल। तो वो जो जमीर है वो क्या है, इसका इसम होगा और वाकिफन इसकी खबर होगी। खारिज अल फसल ये क्या बनेगा, मुजाफ मुजाफ ले मफूल फी, ये भी जर्फ है। खारिज अल जी जर्फ जी जी सही जा सकते हैं। इसमें कोई सवाल हो अगर जी